हेलो दोस्तों, नमस्कार। मेरे पास आया है एक आईटेल का कीपैड का मोबाइल। इसमें है चार्जिंग की समस्या। जो भी लड़के रिपेयरिंग का काम सीखना चाहते हैं उनके लिए ये वीडियो बहुत ही सुंदर बनने वाला है और सीखने वाला है। तो बने रहिएगा मेरे साथ। मैं इसको ओपन कर लेता हूँ। मोबाइल खोलने के बाद जो कीपैड है इसको उतार लेना चाहिए, जिससे कि हिटिंग के समय ये खराब ना हो। और मोबाइल में सॉकेट में काफी जंग लगा हुआ है तो ये खराब है। हम पहले ये स्पीकर हटा के सॉकेट रिमूव करेंगे, उसके बाद नया सॉकेट लगाएंगे इसके अंदर। अपन इस चार्जिंग सॉकेट को रिमूव करेंगे। आप बने रहिए। टेम्परेचर ऐसा रखना कि जिससे मदरबोर्ड नहीं जले। ये थोड़ा पेस्टिंग लगा के इसको रिमूव करेंगे अपन। जब तक पूरी तरह से ये हिले नहीं तब तक इसको हटाना नहीं चाहिए, नहीं तो ये ट्रैक भी टूट सकते हैं। अपन इसको रिमूव कर लिया है। सोल्डिंग रिमूवर वायर की वजह से अपन इसको रिम जो गम लगा हुआ है, ये पेस्टिंग लगा हुआ है, इसको रिमूव करेंगे। जिससे कि अपने पॉइंट ये पूरी तरह से साफ हो जाए। अब अपन इस पे नया चार्जिंग सॉकेट लगाएंगे। बहुत ही आसान है। ये वाला सीसी हम इस पे लगाएंगे। पहले थोड़ा यहाँ से क्लियर कर लेते हैं तो इस पे पॉलिश आती है। इसके बाद आसान तरीके से अपन ये सॉकेट इसमें लगा देंगे। जो भी मोबाइल फील्ड में आना चाहता है उसके लिए मोबाइल में सीसी एसएमटी की सहायता से अपन इसमें सीसी लगा देंगे। थोड़ा हिटिंग करने के बाद
ये इसका चार्ज लग गया है, पीछे की पॉइंट भी बराबर लग गए हैं। अब इसको अपन चेक करेंगे, मीटर से चेक करते हैं कि इसमें वोल्टेज आया है या नहीं। तो आप देख सकते हैं दोस्तों, ये सीसी एकदम करेक्ट लग चुका है। बैटरी पॉइंट पे 4.23 लगभग बैटरी चार्जिंग पॉइंट आ गया इस पे, और ये एकदम से ओके है। ऐसे वीडियो देखने के लिए बने रहिए हमारे चैनल पर। थैंक यू, धन्यवाद।